जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा, मैंने एक वीडियो बनाया था कि ऑनलाइन पीवीसी बॉडी के लिए ऑनलाइन आधार कार्ड कैसे अप्लाई करते हैं। तो मैंने जैसा कि आप लोगों को बताया था, तो दोस्तों यहाँ पे मेरा आधार कार्ड पीवीसी बॉडी में आ चुका है। तो इसका आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखते हैं ये जो मेरा स्पीड पोस्ट से आ चुका है मेरा आधार कार्ड। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों देखते हैं, ये आधार कार्ड है प्लास्टिक बॉडी में, बहुत ही बढ़िया प्लास्टिक बॉडी में दिया गया है। बहुत ही सॉफ्ट है दोस्तों और बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि प्लास्टिक बॉडी में अच्छा दिखता है। और ये लीगल तरीके से आया हुआ है, ये स्पीड पोस्ट से मतलब डाक के द्वारा आया हुआ है। इसके अंदर दोस्तों एक कागज़ का कुछ दिया जाता है, इसमें पूरा डिटेल दिया गया है कहाँ से आया और मेरा डाक कहाँ पर है, ये सब यहाँ पर डिटेल एड्रेस वगैरह दिया गया है। और यहाँ पे एक आधार कार्ड का आपका फ़ोटो स्टेट मतलब दिया गया है, इसमें आपका कागज़ का मतलब आपका कागज़ का एक फ़ोटो स्टेट का आपका आधार कार्ड दिया गया है। दोस्तों अप्लाई करने के लिए लिंक वीडियो में डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप लोग जाके वहां से अप्लाई कर सकते हैं और अपना भी आप आधार कार्ड का बनवा सकते हैं प्लास्टिक बॉडी में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बता रही हूँ, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके जब बताएं। चलिए दोस्तों मिलते हैं वीडियो में एक फ्रेश कुमार। जय हिंद, वंदे मातरम।